अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू तज़ीज़ किचन। आज मैं आपसे कहवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हालांकि कहवा तो सबको बनाना आता है, लेकिन डिफरेंट तरीके से बनता है। मैंने 3 कप पानी ले लिया था। इसमें मैंने सौंफ डाल दी थी थोड़ी सी, हाफ़ टी स्पून, 2 लौंगे डाली थी, एक छोटी इलायची डाली थी और एक दालचीनी का टुकड़ा डाला था। सही है, आप चाहें तो इसमें अदरक भी डाल सकते हैं और शहद भी डाल सकते हैं। चीनी मैंने इसमें ऐड नहीं की थी। थोड़ी सी मैंने टपाल दानेदार की पत्ती भी डाली थी, बिल्कुल फ्लेवर के लिए खाली ना। और उसको मैंने खूब उटाया और ये मज़ेदार सा कहवा कहवा हमारा तैयार था। नज़ला, खाँसी, बुखार और जो अंदर जो सीने का जिनको कंजक्शन रहता है, उनके लिए बहुत मुफ़ीद है। अच्छा, एक बात कि बच्चों के लिए बहुत मुफ़ीद है। बच्चों को, अगर आप छोटे बच्चे हैं, तो न्यूबॉर्न भी हैं अगर, तो उनको आप थोड़ा-सा ये कहवा बना के और उनको पिला दें, तो उनसे उनका भी जो है ना सीने का कंजक्शन, क्योंकि आपके आजकल मौसम बहुत ख़राब है, आपको मेरी आवाज़ से भी लग रहा होगा कि मुझे खुद नज़ला हो रहा है और मैं 2 दिन से कहवा पी रही हूँ। तो आप छोटे बच्चों को भी जो है ना, न्यूबॉर्न को भी आप ये कहवा बना के पिला सकते हैं। और जो शांडा जो होता है हमारे पास, खर्शी का जामे शरी का जो जामे खर्शी का जो शांडा होता है, वो भी आप बच्चों को जो है हल्का सा नीम गर्म पानी में जो है हल्का सा बॉईल करके और उसको दे सकते हैं नीम गर्म पानी में। कहवा हमारा गरम गरम तैयार था, मैंने अपने लिए निकाल लिया था। अच्छा, चीनी मैंने नहीं ऐड की थी, मैंने आपको बताया। चीनी मैंने बाद में कप में डाल दी थी, क्योंकि मुझे चीनी डाल के पीना था, हस्बैंड को नहीं पीना था। तो इसलिए मैंने चीनी अलग से कप में डाल दी थी। अच्छा, इसमें आप जो है हमारा अदरक भी यूज़ कर सकते हैं और शहद भी यूज़ कर सकते हैं। बाज़ लोग इसमें शहद भी डालते हैं, बाज़ लोग इसमें नींबू भी डालते हैं, बाज़ लोग इसमें जो है तेज़ पत्ता भी मैंने सुना है कि वो भी डाल के पीते हैं। कहवा डिफरेंट तरीक़े से बनाया जा सकता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस कहवे को, ठीक है? और दालचीनी का मैंने छोटा-सा पीस डाला था, आप लोग बड़ा भी पीस डाल सकते हैं, सही है? और इस वजह से क्योंकि कहवा बहुत मुफ़ीद है आपकी विंटर्स, ख़ास तौर पे जो मौसम आ रहा होता है ना, जब विंटर आने वाली होती है, उस वक़्त मौसम तबीयतें बहुत ख़राब होती हैं। और अगर आप इसका इस्तेमाल करें और बच्चों को भी रूटीन में रखें, तो ज़रूर इंशाल्लाह बहुत इफ़ाक़ा होगा खाँसी में, नज़ले में, ज़ुकाम में, ठीक है? और ये कि छोटे बच्चों के लिए विक्स भी यूज़ करते हैं। विक्स भी आप अगर लगा के उनके पैरों पे हल्का-सा विक्स लगा के और उनको लिटाएँ ना रात में, तो उनके लिए भी बहुत मुफ़ीद है। ठीक है, तो कहवे की रेसिपी मैंने आप लोगों को दे दी है। अब इसमें एक्स्ट्रा आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन ये कहवा रूटीन में रखिए, रोज़ाना पी लीजिए, ताकि आप लोगों को सीने का, जिनको बलगमी मिज़ाज होता है जिनका, तो उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। सही है? बस ये कहवा गरम-गरम हम लोगों ने पी लिया था और विंटर को एन्जॉय किया था। ठीक है, एक नई रेसिपी के साथ दोबारा हाज़िर होंगे, उस वक़्त तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।